अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल चाल है। उम्मीद है आप लोग सब खैरियत से होंगे। ये मेरा एक छोटा सा सेटअप है जिसमें जो है ये होगो रोमो मौजूद हैं, कॉकटेल मौजूद हैं, इनो कॉकटेल हैं, चारकोल कॉकटेल हैं और जो है इसमें होगो रोमो मौजूद है। ये एक मेरा छोटा सा सेटअप था। अब जो है वो मैंने एक जगह दूसरी जगह पे शिफ्ट किया अपना सेटअप और थोड़ा सा इसको बढ़ाया भी है। तो इंशाल्लाह जो है अब कोशिश करें थोड़ा अच्छे बर्ड्स रखें और जो है थोड़ा अपग्रेड करें। तो जो है अब थोड़ी अपग्रेडेशन की तरफ इंशाल्लाह से जाएंगे। ये जो है ये नए सेटअप की सेटिंग है। इसमें केजेस आपको नज़र आ रहे हैं। ये केजेस रखे हुए हैं, ये 2 बाई 1.5 की केजेस हैं। मुख्तलिफ़ साइज़ के इसमें केजेस हैं और जो है अभी तो कॉकटेल्स हैं और जो है होगोरोमो हैं और थोड़े से 2-3 पेड़ जो हैं वो अंडर 5 इंचेस के हैं।